तो ये है हमारा रिमोट कंट्रोल ट्रैक्टर, जिसको हमने बहुत ज्यादा मेहनत के बाद बनाया था, लेकिन आज मैं इस ट्रैक्टर को वापस तोड़ने वाला हूँ। मगर क्यों? क्योंकि आप लोगों ने बहुत ज्यादा कमेंट्स किए हैं कि इस ट्रैक्टर को मॉडिफाई करो और इस पर डीजे भी लगाओ। तो चलो आज हम इस ट्रैक्टर की नेक्स्ट लेवल मॉडिफिकेशन करते हैं। इसके लिए मैंने बहुत सारी चीजों को मंगवा लिया है। तो पहले तो हमने इस ट्रैक्टर की लिफ्ट पर एक छोटी सी सर्वो मोटर का यूज किया था, लेकिन इस बार हम इस पर एक बड़ी वाली सर्वो मोटर को लगाएंगे, जो कि सच में बहुत ज्यादा पावरफुल है। अब हम इस ट्रैक्टर की लिफ्ट पर एक हेवी ट्रॉली और कल्टीवेटर भी लगा सकते हैं। अब हम इन दोनों स्पीकर और इस ब्लूटूथ डिवाइस की मदद से इस ट्रैक्टर की छत के नीचे एक छोटा सा डीजे बनाएंगे। इसके लिए मैंने इस पीवीसी शीट को काट करके इस पर 2 होल कर लिए हैं, जिस पर हमारे स्पीकर कुछ इस तरह से लगेंगे। यहाँ पर मैंने कुछ इस तरह की लाइटें भी बाय की हैं, जो कि ट्रैक्टर में लगने के बाद सच में बहुत ज्यादा कमाल की दिखेगी।